अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल होम इजी रेसिपीज। आज हम बनाने वाले हैं चना चाट। जी हाँ दोस्तों, आज मैं आपके साथ चना चाट की रेसिपी शेयर करने वाला हूँ। तो स्टार्ट करते हैं। पहले तो हम लेंगे 1 प्याला उबला हुआ आलू छोले और 1 प्याला इमली का पानी, नमक, हरी धनिया, कटी हुई टमाटर, कटी हुई हरी मिर्च, तला हुआ सूखा मिर्च, हल्दी और लाल मिर्च, चाइनीज नमक। दोस्तों पहले अच्छी तरह से तेल गरम कर लीजिए। उसके बाद इसमें प्याज डालें। दोस्तों इन्हें पूरा गोल्डन नहीं करना है, बस हल्का सा तल जाए। उसके बाद हम इसमें उबला हुआ आलू छोले डालेंगे। और फिर दोस्तों नमक हस्बे जायका। दोस्तों अब इसमें हम हल्दी और मिर्ची डालेंगे। दोस्तों अब इनमें हम कटा हुआ हरी मिर्ची डालेंगे और कटी हुई सूखी मिर्च। अब हम इनमें 1 गिलास पानी डालेंगे। अब हम इन्हें 20 मिनट के लिए ढक के रखेंगे। जैसा कि दोस्तों आप लोगों ने देखा कि कितना प्यारा कलर आ चुका है और खुशबू भी बहुत अच्छी आ रही है इनमें से। और अब इनमें इमली का पानी डालेंगे। इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। और अब इनमें हम धनिया भी डालेंगे। इन्हें अच्छी तरह से मिक्स करें। कुछ देर तक इन्हें पकने दीजिए। और दोस्तों अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी जल्दी सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमें कमेंट्स करके बताएं हमारी वीडियो आप लोगों को कैसा लगा।
दोस्तों, फाइनली हमारा चना चाट तैयार हो चुका है।